बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज मेरे किचन में फ़िश हेड सूप तैयार हो रहा है। ये बच्चों, बड़ों और बुज़ुर्गों के लिए बहुत फ़ायदेमंद सूप है। तो आइए देखते हैं हमें इसके लिए किन अशिया की ज़रूरत है। फ़िश का मैंने हेड लिया, इसको मैंने अच्छे से जो है वो क्लीन करके धो लिया। इसकी मैंने आइज़ भी रिमूव कर दी हैं। नमक, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दालचीनी के 2 टुकड़े और 3 अदद लहसुन की कलियां मैंने ली हैं। 2 कप पानी। तमाम अशिया मैं इसमें शामिल कर दूंगी। इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसको बॉयल आने तक पकाऊंगी। जब इसमें बॉयल आएगा तो इसमें ऐसे ऊपर जो है वो झाग बनना शुरू हो जाएगी। आहिस्ता आहिस्ता करके सारी जो झाग है वो मैं उतार लूँगी। आजकल विंटर सीज़न है, बच्चों को नज़ला खांसी है, तो अपने बच्चों को ये सूप ज़रूर बनाकर पिलाएं। इंशाल्लाह उन्हें फ़ौरी आराम मिलेगा। अब मैं जो है चेक कर लूँगी ये अच्छे से पक गए हैं। तो ये देखें, ये बिल्कुल हमारा तैयार है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। जितनी भी अशिया मैंने शामिल की थी सबको मैं निकाल लूँगी। सूप को मैं ड्रेन कर लूँगी ताकि इसमें अगर कोई हड्डी वगैरह है तो वो भी निकल जाए।
होप यू लाइक दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।